तो दोस्तों आप भी हमारी तरह गलती मत करिएगा, ओवर फीडिंग मत कराइएगा फिश को अपने, नहीं तो आपका भी नतीजा सही निकलेगा। आपका भी बच्चा मरना स्टार्ट हो जाएगा, मरना शुरू हो जाएगा। देख रहे हैं काफ़ी बढ़िया बच्चा था, लेकिन दोस्तों ओवर फीडिंग की वजह से हमारा इतना बच्चा मर गया। दोस्तों पानी दे रहे हैं दोस्तों, इसमें देख सकते हैं आप लोग।